जंग के साथ उस सलासल में भी सैफुल्ला बिन वरी का जो करीम की तरफ से उन्हें मिला जिसका मतलब अल्लाह की तलवार था और हरमज के दरमियान पैदल लड़ाई जारी थी हरमज ने हर बिन वरी पर वार किया आपने उसका वार खतः कर दिया और नीचे बैठकर उसकी कलाई पकड़ ली और उससे तलवार भी छीन ली वह आपसे निपट गया और कुश्ती होने लगी आपने उठाकर उसे इस जोर से जमीन पर मारा कि वो हरकत भी ना कर सका

मुसलमान अरब ईसाइयों के सरदार जबला इपने अहिम को इस्लाम की दावत दी गई और समझाया कि तुम भी अरब हो और हम भी लिहाजा हम नहीं चाहते कि तुम रूमियों की खातर हमसे लड़ो और अगर तुम लड़ोगे तो तुम्हारा भी वही अचर होगा जो तुमसे पहले वालों का हुआ ये सुनकर वो डर गया और अपने लश्कर में वापस चला गया उसका खौफ देखकर रूमिया ने उसका हौसला बढ़ाया और कहा यह कुछ भी नहीं बल्कि तुम्हारे जैसे अरब लोग हैं आखिरकार वो दोबारा जंग पर आमादा हो गया अपने साठ हजार अरबी सिपाही लेकर सोने की जीरा पहने मैदान जंग में निकल आया दूसरी तरफेदा रजीलाइन ने जो सिपैल साहबा से मशवरे करके जमा किए थे उनको इकट्ठा कर लिया ने फरमाया मैं चाहता हूँ कि इन 60,000 के मुकाबले में हमारे सिर्फ 30 आदमी हूं जिनमें से एक सिपाही पर हावी हो जाए ने अर्ज किया मजाक फरमाते कहने लगे खुदा की किस्म में मजाक नहीं करता एक ने कहा आप साठ हजार के मुकाबले में कम अज कम साठ तो नहीं जाए अपने साथ, साथ लेकर खड़े हो गए तो हम लड़ने की तैयारी कर चुके हैं और तुम अभी तकसुल्ह के देख रहे हो हम क्या वह तकसुल्ला नहीं करेंगे और बरी से पूछा कि क्या तुम हमें कासे तस्वर करते हो हालांकि हम तो लड़ने के लिए आए हैं जबला कहने लगा नौजवान तू गुर दिया साहबा ने भी साबित कदमी से लड़ाई शुरू कर दी दोनों तरफ से बहादुरों की जीखों पुकार और तलवारों की झनकार के अलावा कोई आवाज सुनाई ना देती थी जंग के शोले थे बुलंद कर रहे थे सबक सिखा दो कुफार के अंदर होने के बावजूद बढ़ बढ़कर हमले करते रहे शाम तक साहबा ऐसे लड़ते रहे जैसे बिल्कुल ताजा दम हो और अभी अभी लड़ाई शुरू की हो और उधर लश्कर इस्लाम परेशानी के आलम में था अबू बदा समझे साहबा शहीद हो गए हैं लश्कर-ए-इस्लाम लड़ने के लिए तैयार हो गया मगर शाम होते ही कुफार को शिकस्त फाश हो गई और सहाबा کرام वापस आ गए वापस आने वाले सहाबा 20 थे एक मतलब फिर परेशानी बढ़ गई कि शायद 40 सहाबा शहीद हो गए मगर मैदान-ए-जंग में जाकर देखा तो सिर्फ 10 लाशें मिली सहाबा کرام ने कहा कि जरूर 30 लोगों को कुफार गिरफ्तार करके ले गए सहाबा ने कुफार का पीछा किया तो مزید 30 सहाबा کرام मिल गए जो गुफार की शिकस्त के बाद उनका पीछा करते हुए आगे निकल गए थे इस जंग में सिर्फ़ सिर्फ़ और सिर्फ दस शहीद तो तो मुसलमान तो वो है कि मदायन की फतह के मौके पर एक अजीब वाक्य आपके सामने आया मदायन से पहले फतह दहीश्यर के मौके पर जब कुफार की फौज मदायन की तरफ भागी

मुख्तलिफ सिमतों से मदाइन में दाखिल हो गए और मदाइन फतह हो गया दस्तो दस्त है दरिया भी न छोड़े हमने बहर में दौड़ा दिए घोड़े हमने आज भी इन वाकयात को पढ़कर मुसलमान अपने दिल में ईमान की ताजगी और जज्बे जिहाद की लजत को महसूस करते हैं, जबकि गैर मुस्लिम आज भी अगर पढ़ती हैं तो उनके मुंह खुले के खुले रह जाती हैं कि कैसे सहाबा कराम मिदान जंग में हितमत अमली अपनाया करते थे दोनीम उनकी ठोकर से सहरा और दरिया सिमट कर पहाड़ उनकी हिब्बत से राय उनकी ठोकर से सहरा और दरिया सिमट कर पहाड़ उनकी हिब्बत से रायम सामीन आज की वीडियो का हम ये पर अहतमाम करते हैं अल्लाह तबारक तला हम सबको सबक रहा तीन मजमाइन के ऐसे सुनहरी वाकत को पढ़ने की तोफी गए आमीन